हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द टेक मैनिया। तो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कीबोर्ड की। हम लोग देखो कंप्यूटर यूज करते हैं, उसके लिए कीबोर्ड माउस की जरूरत हमें पड़ती है। मेरा ऐसा कोई टेक्निकल फैक्ट से रिलेटेड चैनल है, लेकिन क्या है कि टेक्निकल है, इसीलिए मैं ऐसी चीजों के अनबॉक्सिंग्स भी डालता हूँ जिससे जो कि हमारे चैनल हमारे टेक्निकल चैनल के हिसाब से या फिर टेक्निकल वर्ल्ड में आते हैं। तो कंप्यूटर यार हर कोई यूज करता है, कीबोर्ड माउस ये सब चीजों की मतलब कि एक होता है ना, खोज हमेशा लगी रहती है। तो इसीलिए गाइस मैंने एक चीज परचेज की, एक कीबोर्ड परचेज की। तो मुझे लगा कि यार ये काफी सस्ता और काफी अच्छा कीबोर्ड है, तो हमारे सब्सक्राइबर्स को बताया जाए और इसके अनबॉक्सिंग दिखाई जाए, इसके बेनिफिट्स बताई जाए। तो गाइस इस वीडियो में आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं लैबकेयर का E9 मल्टीमीडिया कीबोर्ड, जो कि काफी लो बजट है और काफी सस्ता है। गाइस ये अमेजोन पे आपको 375 या फिर ऐसे 350 से 400 के अप्रॉक्स में मिल जाएगा। ये मार्केट से हो सकता है थोड़ा सस्ता पड़े या फिर ज्यादा पड़े। तो गाइस ये सारी बातें इस कीबोर्ड के बारे में है। काफी मल्टीमीडिया और काफी अच्छा कीबोर्ड है, आपको वारंटी भी मिल जाती है 12 मंथ की। तो काफी ये सब गाइस बहुत सस्ते में यार 300-350 रुपए में क्या ही एक्सपेक्ट करते हो आप। तो गाइस ये काफी अच्छा लैबकेयर एक अच्छा जाना माना ब्रांड भी है, काफी अच्छा ब्रांड है। तो इसके आज हम कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या कुछ इसके अंदर आपको देखने को मिलता है और कीबोर्ड का लुक कैसा है, हर चीज आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के आइकन को जरूर से ऑल पे कर दें ताकि सारे वीडियोस के अपडेट टाइम टू टाइम मिलते रहे और कोई वीडियो को मिस ना हो। और गाइस ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है, अनबॉक्सिंग अच्छी लगती है, तो इस वीडियो को एक लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कोई भी बात कोई भी प्रॉब्लम होती है तो नीचे कमेंट बॉक्स है, आप मुझे वहां पे कमेंट कर सकते हैं। तो गाइस चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो, ये हमारा कीबोर्ड है जो कि इस टाइप का दिखता है और इस पीले कलर की इसकी पैकिंग होती है। तो ये गाइस हमारा लैबकेयर का E9 कीबोर्ड है। यहाँ पे आप इसके स्पेसिफिकेशंस देख सकते हो कि किस टाइप के ये क्या क्या इसके स्पेसिफिकेशंस हैं। काफ़ी सही मल्टीमीडिया न्यूमेरिक की वगैरह हर चीज़ इसमें आता है और आप देख सकते हो 12 मंथ की वारंटी भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है, यानी कि 1 ईयर की। और इसकी सर्विस भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सही सर्विस देते हैं ये लोग। तो गाइस चलिए जल्दी से इसका सील ओपन करके देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या कुछ देखने को हमें मिलता है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो, हमने इसका सील को अनबॉक्स कर लिया है और सील निकालने के बाद देख सकते हो गाइस ये इस टाइप का कीबोर्ड दिखता है आपको। ये आप देख सकते हो गाइस ब्लैक, कितना अच्छा सा कीबोर्ड है। कोई ज़्यादा मतलब प्राइस भी नहीं है, बजट भी नहीं है, लेकिन ये काफ़ी सही और सस्ता कीबोर्ड है गाइस। यहाँ पे ये डॉक्यूमेंटेशंस वगैरह मिल जाते हैं जिसको कि हम कभी पढ़ते हैं नहीं। ये वारंटी से रिलेटेड भी होते हैं एक दो डॉक्यूमेंट्स इसमें। तो गाइस ये देख सकते हो आप, काफ़ी सही कीबोर्ड है यार, मतलब एक सस्ता बजट में। ये देख सकते हो आप, इसमें 12 मंथ की वारंटी भी दिखा रही है और ये क्या क्या लैबकेयर प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती है वो सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे देख सकते हो USB कीबोर्ड है ये। तो काफ़ी सही और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है गाइस, आप इसको परचेस कर सकते हो अमेजोन का। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इसको आप लिंक से जाके खरीद सकते हो। तो गाइस यही छोटी सी अनबॉक्सिंग थी लैबकेयर कीबोर्ड मल्टीमीडिया कीबोर्ड की। तो गाइस आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो गाइस ऐसे इंटरेस्टिंग चीजें, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।